चलो एक अनबॉक्सिंग करते हैं। मैंने कुछ यान मंगवाया है हॉबी स्टोर से और मैं चाहती हूँ कि तुम देखो कि वो कैसा लगता है। द कलर्स, द कंसिस्टेंसी, कितना थिक है, ऑल दैट। इनसे मिले ये है हमारा कंफ्यूज टेडी बेयर जिनकी वजह से मुझे ये यान मंगवाना पड़ा। जब मैंने ये बनाया, आई मेड इट इन लाइट ब्लूज, जैसे आप देख रहे हैं स्काई ब्लू। तो people liked it, and then I made another in Prussian blue. People liked that also, and I started getting clients. एक क्लाइंट मुझे कहती है आई वॉन्ट द कार्डिगन इन लाइट पिंक, बेबी पिंक वाला। सो मैंने मंगवाया एंड लेट्स सी व्हाट आई गॉट। ये जो मैजिक नीडल्स का वेबसाइट है वहाँ से मैंने मंगवाया है। हॉबी स्टोर का सेक्शन है दिस पर्टिकुलर yarn दैट आई लाइक वेरी मच। लास्ट टाइम मैंने फोर प्लाई का मंगाया था एंड आई थिंक वो बहुत पिल भी हो रहा था और इट वाज क्वाइट थिन। तो मुझे काम करने में थोड़ी तकलीफ हुई एंड द प्रोजेक्ट टुक क्वाइट सम टाइम। और वो उसकी जो पिलिंग होती है ना, जो उसके स्ट्रैंड्स अलग होते हैं, वो एमिग्रोमी में हमें बहुत तकलीफ होती है। द प्रोजेक्ट बिकम्स लॉन्ग एंड लेंदी। So this time I opt for aran antiprin pill. So I think ये मेरे को तकलीफ नहीं देगा and it's going to be a very enjoyable project. इसका प्लास्टिक काफ़ी टाइट है. The packing is very good and it came pretty quickly. So अभी इसको खोले, वाह कितना अच्छा है. इसका शेड कितना क्यूट है, एकदम लाइट पिंक है. These people have very nice color options. They have got lots of colors. एक शेड में काफ़ी ह्यूज ऑफर कर रहे हैं वो. अब इन्हें देखे, इसमें टेडी बेयर बहुत अच्छा लगेगा. व्हाट डू यू थिंक? मैं इसे आपको और क्लोजली बताती हूँ. द पैकिंग इज सो परफेक्टली डन. अच्छा है, कॉम्पैक्ट एंड अभी बारिश का सीज़न है, सो they have taken extra care that the product does not get spoiled. ये देखिए, दिस इज ब्राउन का शेड है ये. इट्स क्राफ्ट ब्राउन as the website says, and this one is baby pink, light pink. Yeah, it looks good ना. अच्छा लग रहा है. You can go for it. अगर आपको अच्छा लगा, you too can order.